বাইশ তারিখের অযোধ্যার রাম উদ্বোধনে যাচ্ছেন না তিনি বাইশ তারিখে অযোধ্যার রাম মন্দির উদ্বোধনে যাচ্ছেন না তিনি গঙ্গাসাগর মেলায় এসে সাপ জানিয়ে দিলেন পুরী পেরি স্বামী নিশ্চলানন্দ সরস্বতী কি কারণ তিনি যাচ্ছেন না রাম মন্দিরের উদ্বোধনে সেই কারণও তিনি ব্যাখ্যা করেন বলেন है लेकिन शास्त्र सम्मत विधि निषेध का अनुपालन करके ही उनकी प्रतिष्ठा हो यह भी आवश्यक है क्योंकि जो प्रतिमा होती है अर्चा विग्रह होता है मूर्ति होती है विधिवत उसमें भगवत तेज का सन्निवेश होता है विधिवत पूजा प्रतिष्ठा न होने पर या तो तेज का सन्निवेश नहीं होता या सन्निविष्ट तेज तिरोधित हो जाता है फिर उसमें प्रतिमा में अर्चा विग्रह में मूर्ति में डाकरी भूत प्रेत इन सब का प्रवेश हो जाता है और भूत चारों दिशाओं को विप्लव मचा देते इसलिए शास्त्र संगत विधा से राम जी की प्रतिष्ठा हो और पूजन इत्यादि का प्रकल्प भी व्यवधारी शास्त्र संबंध विधा से ही हो मैं एक संकेत करता हूँ संविधान का अर्थ ही होता है विधि और निषेध विधि निषेध में ही संविधान होता है शास्त्र संगत विधा से भगवत की प्रतिष्ठा हो पूजा आदि का प्रक्रम हो इतनी सी बात है इसमें कोई शंकराचार्य विज्ञान को प्राप्त नहीं है मतभेद किसी में नहीं है आगे गुरु जी उल्लेख আগামী বাইশে জানুয়ারি অযোধ্যা রাম মন্দিরে দেব প্রতিষ্ঠা উৎসব রয়েছে একই সঙ্গে উদ্বোধন হবে রাম মন্দিরের এদিকে চব্বিশ লোকসভা ভোট তার আগে বিজেপি সরকারের রাম মন্দির প্রতিষ্ঠা নিয়ে বিরোধীরা সওয়াল করছে প্রধানমন্ত্রী আপনি কাম করেন ধার্মিক पूजी जब ने शंकराचार्य ने भोजनखाने में, में बनाने चला जाऊं पास का पास होऊंगा मैं भोजन कक्ष में तब जाऊं पास का पास रहूं लोकी बात में लग जाऊं पास का पास हो जाएं प्रधानमंत्री का दायित्व धार्मिक क्षेत्र की मर्यादा धार्मिक क्षेत्र में हम पाली देश तो के लिए प्रयास करना चाहिए आध्यात्मिक क्षेत्र की मर्यादा को आध्यात्मिक क्षेत्र में ध्यान देना साम्य हस्तक्षेप करके এদিকে রাম মন্দির উদ্বোধনের দিন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী আরতি অনুষ্ঠানে সামিল হবে তিনি আমন্ত্রিত রয়েছেন উদ্বোধনের মুখ্য অতিথি হিসাবে এমন এক অনুষ্ঠানে দেশের চারজন শঙ্করাচার্যের উপস্থিতি না হওয়ার ঘটনা বেশ তাৎপর্যবাহী বলে মনে করছেন অনেকেই এছাড়াও তিনি বলেন कुटर उद्योग लघु उद्योग किया गया या सबसे उत्कृष्ट से विचार करें तो बनने का मार्ग किया गया। बर्तन कौन बनाते थे चप्पल कौन बनाते थे जूता कौन बनाते थे वस्त्र कौन सीखते थे सारे कुटीर उद्योग लघु उद्योग जिनको दिया गया वस्तु का उत्पादन करते थे उचित लाभ लेकर के भैंसियों को बेचते थे वैश्य उचित लाभ लेकर के समाज में वितरण कर देते थे बीच में दलाल कोई नहीं होता था पच्चीस रुपये में जो सामग्री बनती थी सत्ताईस रुपये से अधिक उसकी कीमत नहीं होती थी आजकल जो सामग्री पच्चीस रुपये में बनती है दो सौ पचास रुपये तक जाकर पहुँच जाती है दलाली हमारे यहाँ दलाली थी जिनको বিশ্বের বিভিন্ন স্থানগুলিকে সরকার পর্যটন ক্ষেত্র তৈরি করে ফেলেছে আর এর ফলে তীর্থস্থানের গুরুত্ব কমে যাচ্ছে মানুষ তীর্থ করতে যায় ওখানে মানুষ ঘুরতে যায় না এমনই প্রধানমন্ত্রীর বিরুদ্ধে বা রাজ্য সরকারের বিরুদ্ধে বেশ কিছু গুরুতর অভিযোগ করেন তিনি ব্যুরো রিপোর্ট জেলার বার্তা